ନିମାଇଚରଣ ପାତ୍ର ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ହାର୍ଦ୍ଦିକ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଇ ଆରମ୍ଭ କରୁଛୁ ଆଜି ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀର କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍। ତ ଆମେ ଏଇ ଦେଖିବା ପ୍ରଭେଦକ ବା ଡିସ୍କ୍ରିମିନାଣ୍ଟ କହୁଛୁ ଆମେ। ତ ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏସିକୁ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର କ'ଣ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସିର ପ୍ରଭେଦକ କୁହାଯାଏ। ଏଇଟା ଗୋଟିଏ ହେଲା ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ଯେଉଁ ବ୍ୟାପକ ରୂପଟି ଅଛି, ତ ସେହି ହିସାବରେ ଆମେ ଯଦି ନେବା ତ ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏସିକୁ ଆମେ କ'ଣ କହୁଛୁ, ପ୍ରଭେଦକ ବୋଲି କହୁଛୁ, ଯାହାକୁ ଆମେ ଡି ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରୁଛୁ। ଅର୍ଥାତ୍ ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ ହୋଇଯାଉଛି, ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏସି ହେବ। ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହୋଇଗଲା ଆମର ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏସି। ତାପରେ ଯିବା ଯେଉଁ ମୂଳ ଦୁଇଟି ହେଲା, ଗୋଟେ ମୂଳକୁ ଆମେ ଯଦି ଆଲଫା ନେଲା ଓ ଅନ୍ୟଟିକୁ କ'ଣ ନେଉଛୁ, ବିଟା ବୋଲିକି ଯଦି ନେଲା, ଗୋଟେ ମୂଳ ଆଲଫା ଏବଂ ଅନ୍ୟ ମୂଳଟି କ'ଣ ବିଟା ହେଲା। ତ ସେଇ ଆଲଫା ଓ ବିଟା ମୂଳଦ୍ୱୟର ସ୍ୱରୂପ କ'ଣ ଆମେ ଏବେ ଦେଖିବା। ତ ପ୍ରଥମେ ଥିଲା ଡି ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ ଜିରୋ। ଡି ଯଦି ଡି ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ ଜିରୋ ହେଲେ ମୂଳଦ୍ୱୟ ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା ଓ ପରସ୍ପର ଠାରୁ ପୃଥକ ହୋଇଯିବେ। ତ ଏହାର ଅର୍ଥ ଡିର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଯଦି ଜିରୋ ଠାରୁ କ'ଣ ହୋଇଯିବ, ବଡ଼ ହୋଇଯିବ। ଡିର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଯଦି ଜିରୋ ଠାରୁ ବଡ଼ ହେବ, ତାହେଲେ ଯେଉଁ ଆଲଫା ଓ ବିଟା ମୂଳ ଦୁଇଟି ଅଛନ୍ତି, ସେ ମୂଳ ଦୁଇଟି କ'ଣ ହୋଇଯିବେ, ପରସ୍ପର ଠାରୁ ପୃଥକ ହେବେ। ଅର୍ଥାତ୍ ଆଲଫା ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବିଟା ହୋଇଯିବ। ଆଲଫା ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ ହେବ, ବିଟା ହେବ। ଯଦି ଡିର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଜିରୋ ହୋଇଗଲା, ଡିର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଯଦି ଜିରୋ ହୋଇଯିବ, ତାହେଲେ ମୂଳଦ୍ୱୟ କ'ଣ ହୋଇଯିବେ, ବାସ୍ତବ ସଂଖ୍ୟା ହେବେ, ଏକ ଓ ଅଭିନ୍ନ ହେବେ। ଅର୍ଥାତ୍ ଆଲଫା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବିଟା, ଦୁଇଟା ପରସ୍ପର କ'ଣ ହୋଇଯିବେ, ସମାନ ହୋଇଯିବେ। ଆଲଫା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବିଟା ହେବେ, ଆଲଫା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବିଟା ହୋଇଯିବେ। ଯଦି ଡି ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ, ଅର୍ଥାତ୍ ଡି ଯଦି କ'ଣ ହୋଇଯିବ, ଋଣାତ୍ମକରେ ଆସିଯିବ, ମାଇନସ୍ରେ ଯଦି ଆସିଯିବ, ତାହେଲେ ମୂଳଦ୍ୱୟ ଆଲଫା ଓ ବିଟା କ'ଣ ବାସ୍ତବ ହେବେ ନାହିଁ ବା ଅବାସ୍ତବ ହୋଇଯିବେ। ତ ଡି ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ ଜିରୋ, ଯଦି ଡିର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଜିରୋ ଠାରୁ ବଡ଼ ହେବ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା ହେବ, ତାହେଲେ ମୂଳଦ୍ୱୟ କ'ଣ ହୋଇଯିବେ, ପରିମେୟ ଏବଂ ପୃଥକ ହୋଇଯିବେ। ମୂଳ ଦୁଇଟି କ'ଣ ହୋଇଯିବେ, ପରିମେୟ ଏବଂ ପୃଥକ ହେବେ। ଯଦି ଡି ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ ଜିରୋ ହେଲା ଏବଂ ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା ଯଦି ନହେଲା, ଡି ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା ଯଦି ନହେବ, ତାହେଲେ ମୂଳଦ୍ୱୟ କ'ଣ ହୋଇଯିବେ, ଅପରିମେୟ ଓ ପୃଥକ ହେବେ, ଅପରିମେୟ ଓ ପୃଥକ ହୋଇଯିବେ। ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ନେଇଯିବା, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଏଇଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ, ଏହାକୁ ଆମେ ଦେଖିବା। ତ ଡି ଯଦି ଏହାର ବାହାର କରୁଛୁ ଆମେ, ପ୍ରଭେଦକ ଯଦି ବାହାର କରିବା, ତ ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ ହେଇଗଲା ଆମର, ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଇଗଲା ୱାନ୍, ବି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଲା ଆମର କେତେ ମାଇନସ୍ ଟୁ, ସି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଲା ମାଇନସ୍ ଏଇଟ୍। ଆମେ ଏହାର ପ୍ରଭେଦକ ବାହାର କରିବା, ତ ଡି ବାହାର କରିବା, ତ ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ, ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏସି ହେଲା। ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଲା ଆମର ବି ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏସି। ତାହେଲେ ବିର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ କେତେ ହେଲା, ମାଇନସ୍ ଟୁ, ମାଇନସ୍ ଟୁର ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ କ'ଣ କରିବା, ଫୋର୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହେଲା ୱାନ୍, ଇଣ୍ଟୁ ସିର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହେଇଗଲା କେତେ, ମାଇନସ୍ ଏଇଟ୍। ତ ମାଇନସ୍ ଟୁର ସ୍କୋୟାର କେତେ ହେଇଗଲା, ଫୋର୍ ହେଲା। ମାଇନସ୍ ଇଣ୍ଟୁ ମାଇନସ୍ କେତେ ହେଇଗଲା ଆମର, ପ୍ଲସ୍ ହେଇଗଲା। ତ ଆଠ ଚଉକୁ କେତେ ହେଲା, ବତିଶ। ଏହାକୁ ଆମେ ଯଦି ଯୋଗ କରିବା, ତାହେଲେ ଯୋଗଫଳ କେତେ ହେଇଗଲା, ଥାର୍ଟି ସିକ୍ସ ହେଲା। ଅର୍ଥାତ୍ ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ହେଇଗଲା, ଥାର୍ଟି ସିକ୍ସ ହେଲା। ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଲା ଆମର ଥାର୍ଟି ସିକ୍ସ। ତ ଥାର୍ଟି ସିକ୍ସ ଗୋଟିଏ କ'ଣ ହବ, ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା ହେଲା। ଥାର୍ଟି ସିକ୍ସ ଏକ ପୂର୍ଣ୍ଣବର୍ଗ ସଂଖ୍ୟା ହୋଇଥିବାରୁ ମୂଳଦ୍ୱୟ କ'ଣ ହେବେ, ପରିମେୟ ଏବଂ ଅସମାନ ହେବେ, ପରିମେୟ ଏବଂ ଅସମାନ। ତ ମୂଳଦ୍ୱୟ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ମୂଳଦ୍ୱୟ ପରିମେୟ ଓ ଅସମାନ ବା ପୃଥକ ହେବେ। ଏଭଳିଆ ଆମେ ଡି ବାହାର କରିବା। ତାପରେ ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା, ଆମେ ତ ଜାଣିଛୁ ପୂର୍ବରୁ ଯେ ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଉଛି ଆମର କ'ଣ, ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ, ଏଇଟା ସୂତ୍ର ବାହାର କରିଥିଲା। ଏବଂ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଥିଲା କ'ଣ, ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ସି ବାଇ ଏ। ଏଥିରୁ ଆମେ କେତୋଟି, ଆମେ ଏବେ କେତୋଟି ଫର୍ମୁଲା ଦେଖିବା। ଆଲଫା ମାଇନସ୍ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ ହେଉଛି, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟାର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଆଲଫା ବିଟା। ତ ଆମେ ଏହାକୁ ଦେଖିବା, ଯଦି ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ, ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ। ତ ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଆମେ ପାଇଛୁ କ'ଣ, ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ। ଅର୍ଥାତ୍ ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ ର ସ୍କୋୟାର କରିଦେବା, ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଇଣ୍ଟୁ ଆଲଫା ବିଟା। ଆଲଫା ବିଟାର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ କ'ଣ ପାଇଛୁ ଆମେ, ସି ବାଇ ଏ ପାଇଛୁ। ଏହାର କ'ଣ କରିବା, ରୁଟ୍ ଓଭର୍ କରିବା। ଏହାର ଯଦି ରୁଟ୍ ଓଭର୍ କରିବା, ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ବି ସ୍କୋୟାର ବାଇ ଏ ସ୍କୋୟାର ହେଇଗଲା, ବି ସ୍କୋୟାର ବାଇ
ए स्क्वायर माइनस फोर सी बाय ए रा रूट ओवर ठीक जदि आमे याकु विजय करछु लसाउ किए गला हमरो ए स्क्वायर जदि लसाउ गला ताहेले बी स्क्वायर माइनस कोन हे जो ए जदि कटि गला रहला केते ए रहला से एटा कोठी गुणन हवा उपरे तो फोर ए सी रूट ओवर हला ठीक अछि त आमे याकु करिवा जदि प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी र रूट ओवर ए स्क्वायर र रूट ओवर केते हे जो ए हे जो एटा मथे आमे पुट करि पाइबा त अल्फा माइनस बीटा इक्वल टू कौन पाइला बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी रूट ओवर बाय ए पाइला तो ये जीवा अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर इक्वल टू कौन अल्फा प्लस बीटा रा होल स्क्वायर माइनस टू अल्फा बीटा अल्फा प्लस बीटा रा होल स्क्वायर माइनस टू अल्फा बीटा हला तो अल्फा प्लस बीटा रा होल स्क्वायर अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू कौन माइनस बी बाय ए रा होल स्क्वायर माइनस टू इंटू अल्फा इंटू बीटा इक्वल टू कौन सी बाय ए इक्वल टू कौन हो बी स्क्वायर बाय ए स्क्वायर माइनस टू सी बाय ए हेगला तो यह आम जदि विजय करवा एलसीएम के आमर ए स्क्वायर गला तो ये के स्क्वायर माइनस टू ए सी होगा बी स्क्वायर माइनस टू ए सी बाय कौन हो स्क्वायर होपर ये देखा जदि अल्फा अल्फा स्क्वायर माइनस बीटा स्क्वायर इक्वल टू अल्फा प्लस बीटा इंटू अल्फा माइनस बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू कौन माइनस बी बाय ए है इंटू अल्फा माइनस बीटा कौन पाई आम प्लस माइनस पाइला कौन बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी रूट ओवर बाय ए तापर जीवा अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब इक्वल टू कौन अल्फा प्लस बीटा रा होल क्यूब माइनस थ्री अल्फा बीटा इंटू अल्फा प्लस बीटा तो अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू कौन माइनस बी बाय ए रो क्यूब कर देवा माइनस थ्री अल्फा इंटू बीटा रा वैल्यू किए हला हमर सी बाय ए इंटू अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू कौन हला माइनस बी बाय ए हे गला तो माइनस बी बाय ए रो होल क्यूब इक्वल टू कौन हे जो माइनस बी क्यूब बाय ए क्यूब हे गला माइनस माइनस कौन हे गला हमर प्लस हे गला तो थ्री बी सी बाय कौन हो स्क्वायर होगा थ्री बी सी बाय कौन हो स्क्वायर होगा तो आम जदि एलसीएम नवा तो एलसीएम के आम ए क्यूब हो गला तो ए क्यूब जदि हूँ ये लिखा आम बी क्यूब प्लस कौन हो थ्री ए बी सी थ्री ए बी सी बाय ए क्यूब यह आम बाहर कर पार्बा ठीक अच्छे नेक्स्ट आम देखा तो जदि टू एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस थ्री इक्वल टू जीरो तो समीकरण मूलतः अल्फा और बीटा हुए ताहले प्रमाण करो जे अल्फा बाय बीटा बाय अल्फा प्लस थ्री इंटू वन बाय अल्फा प्लस वन बाय बीटा प्लस टू अल्फा बीटा इक्वल टू के थर्टीन यहाँ आम कौन करवा प्रमाण करवा तो प्रमाण कले कौन करवा प्रथम अल्फा प्लस बीटा काढ़ तो अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू कौन माइनस बी बाय ए अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू माइनस बी बाय ए माइनस बी रैल्यू के माइनस सिक्स बाय ए रैल्यू है टू ए रैल्यू होगा कि टू है और बी रैल्यू होगा कौन माइनस सिक्स तो माइनस माइनस कौन हो प्लस प्लस सिक्स बाय टू इक्वल टू के थ्री है तो आम पाइला कौन अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू पाइला कितने थ्री पाई ताल आम बाहर करवा अल्फा इंटू बीटा इक्वल टू कौन सी बाय ए सी रैल्यू है कि थ्री सी रैल्यू थ्री हो गला ए रैल्यू है कि टू तो अल्फा इंटू बीटा इक्वल टू है थ्री बाय टू और अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू है कि थ्री हो गला एवं आम आपको जब प्रमाण करवा प्रथम कौन करवा ये दुटा को आम कौन करवा एलसीएम नहीं जावा तो एलएचएस आड़ देखा जदि तो ये दुटा लसाऊ गले कौन हम अल्फा इंटू बीटा हो गला तो अल्फा इंटू बीटा जदि लसाऊ गला कौन हो अल्फा इंटू अल्फा हो सहित गुणन हो क्रॉस मल्टीप्लाई कले तो अल्फा इंटू अल्फा है कि अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा इंटू बीटा होगा बीटा स्क्वायर प्लस थ्री इंटू या आम जब लसा को ना अल्फा इंटू बीटा होगा तो ये होगा बीटा प्लस कौन हो गला आमर अल्फा प्लस टू अल्फा बीटा ये आमर एलएचएस तापर अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर इक्वल टू कौन एवं आम फर्मूला लिखी था अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर इक्वल टू कौन अल्फा प्लस बीटा रो होल स्क्वायर माइनस टू अल्फा बीटा ठीक बाय अल्फा इंटू बीटा होगा प्लस
थ्री इंटू आल्फा प्लस बीटा जहाँ बीटा प्लस आल्फा था तो आल्फा प्लस बीटा बाय आल्फा इंटू बीटा लिखी दिला प्लस टू आल्फा बीटा तापर आम कौन कर प्रत्येक हमें वैल्यू काढ़ी देवा तो प्रत्येक वैल्यू आमको जना पड़ी तो आल्फा प्लस बीटा इक्वल टू के थ्री पाइज आम आल्फा प्लस बीटा जगह आम लिखा थ्री र स्क्वायर जेहेतु आल्फा प्लस बीटार स्क्वायर अच्छे आल्फा प्लस बीटार वैल्यू पाइला के थ्री थ्री र स्क्वायर माइनस टू इंटू आल्फा इंटू बीटा आल्फा इंटू बीटार वैल्यू पाइस के थ्री बाय टू बाय आल्फा इंटू बीटा थ्री बाय टू लिखीदेला प्लस थ्री इंटू आल्फा प्लस बीटा थ्री बाय आल्फा इंटू बीटा के थ्री बाय टू हो गला प्लस टू इंटू आल्फा इंटू बीटा है थ्री बाय टू तो ये टू टू कटिगला ए थ्री मध्य टू टू कैनसल होगा तो आम कौन पाइली थ्री र स्क्वायर होगा आमर के नाइन टू टू कटिगला रहा के थ्री रहा माइनस थ्री बाय के थ्री बाय टू हो गला प्लस थ्री इंटू थ्री के नाइन नाइन बाय कौन होमर थ्री बाय टू प्लस टू टू जदि कैनसल रहा के थ्री रही तो नाइन माइनस थ्री कले होगा सिक्स हो गला तो सिक्स बाय थ्री बाय टू सिक्स बाय थ्री बाय टू तार अर्थ यहाँ कौन होपर को आसिले व्यतक्रम हो थ्री बाय टू कौन हो टू बाय थ्री हो सिक्स इंटु टू बाय थ्री हो प्लस ये कौन है नाइन थ्री बाय टू कौन हो थ्री बाय टू कौन हो टू बाय थ्री हो गला प्लस थ्री तो ये कटिगला थ्री तीन के तीन है तीन दुणे छ तो ये है तीन के तीन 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 नौ हो गला तो दु दुणे के चार प्लस तीन दुणे हो गला के छ जोग तीन तो छः चार दस तीन के तेरह हो गला तो एल एच एस इक्वल टू आम आर एच एस हो प्रमाणित है ठीक अच्छे ये आम आउ गोटे प्रमाण करवा आउ गोटे प्रमाण करवा तो टू एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस थ्री इक्वल टू जीरो देला समीकरण मूलतः अल्फा बीटा है प्रमाण करो जी अल्फा बाय बीटा प्लस बीटा बाय अल्फा प्लस फाइव इंटू वन बाय अल्फा प्लस वन बाय बीटा प्लस टू अल्फा बीटा इक्वल टू के सेवेन्टीन है ठीक से ही भाया तो प्रथम कौन करवा अल्फा प्लस बीटा काढ़ अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू कौन माइनस बी बाय ए तो माइनस बी बाय ए बी रैल्यू के आमर माइनस सिक्स माइनस माइनस सिक्स बाय ए रैल्यू है टू अर्थात सिक्स बाय टू इक्वल टू के थ्री हो गला ठीक से बोले अल्फा इंटू बीटा इक्वल टू हो गला के सी बाय ए अर्थात थ्री बाय कौन हो गला आमर टू हो गला तो आम प्रथम कौन करवा यार लसा को नहीं जावा तो लसा को नीले कौन होमर एल एच एस आड़ करवा प्रथम तो अल्फा इंटू बीटा हो गला अल्फा इंटू बीटा है तो ये या सहित गुणन है अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा इंटू बीटा हो गला तो किए होगा आमर बीटा स्क्वायर हो गला प्लस ठीक से भाया अल्फा इंटू बीटा जदि लसाऊ गला अल्फा इंटू बीटा लसाऊ गला ताहले कौन करवा बीटा प्लस किए हो आमर अल्फा हो गला प्लस टू अल्फा बीटा ठीक अच्छे तो अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर फॉर्मूला हमको जाना अच्छे तो अल्फा प्लस बीटा रो होल स्क्वायर माइनस टू अल्फा बीटा माइनस टू अल्फा बीटा बाय अल्फा इंटू बीटा हो गला प्लस अल्फा प्लस बीटा जहाँ बीटा प्लस अल्फा था तो अल्फा प्लस बीटा कर देला आमर जेहेतु जोगर क्रम विनिमय नियम अछि तो अल्फा इंटू बीटा प्लस टू अल्फा बीटा एबे आमे कोन करबा यार वैल्यू पुट कर देबा अल्फा प्लस बीटा रो वैल्यू केते पाइछु थ्री पाइला तो थ्री रो स्क्वायर माइनस टू इंटू आल्फा इंटू बीटार वैल्यू पाइला के थ्री बाय टू तो थ्री बाय टू लिखला बाय थ्री बाय टू आल्फा इंटू बीटार तापर प्लस फाइव इंटू अल्फा प्लस बीटा है लगे थ्री बाय अल्फा इंटू बीटा थ्री बाय टू करवा प्लस टू इंटू अल्फा इंटू बीटा पाइला के थ्री बाय टू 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 कैनसल होगा ये मध्य टू टू कौन है कैनसल होगा तो थ्री र स्क्वायर के आमर थ्री र स्क्वायर नाइन तो नाइन माइनस थ्री बाय टू हो गला प्लस पाँच तेरी के पंद्रह फिफ्टीन बाय थ्री बाय टू हो गला प्लस टू टू जदि कैनसल होगा के थ्री रही गला तो आम नाइन माइनस थ्री कले के सिक्स है तो सिक्स बाय थ्री बाय टू प्लस फिफ्टीन बाय थ्री बाय टू है प्लस थ्री हो गला तो यहाँ आम कौन करवा जदि
चेंज कले कौन हम ये थ्री बाय टू चेंज हो व्युत्क्रम हो थ्री बाय टू व्युत्क्रम कौन हो टू बाय थ्री हो टू बाय थ्री है प्लस फिफ्टीन इंटु ये कौन है टू बाय थ्री हो गला प्लस थ्री है तो कटा काटा तीन के तीन तीन दुणे छाला तीन पंच पंद्रह हो गला तो दी दुणे चार है प्लस पाँच दुणे के दस प्लस ये थ्री हो गला तो ये आमर कितने सेवेन्टी प्रमाणित होगा। ठीक अच्छे जदि भिडियो पसंद आसा लाइक शेयर और सब्सक्राइब करेंगे।